हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैं पी नाम की सबसे बेहतरीन शायरी लाया हूँ। अगर शायरी की एक भी लाइन अच्छी लगे तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। चलिए शायरी शुरू करते हैं। उदास हो कभी तो मेरी हंसी मांग लेना, उदास हो कभी तो मेरी हंसी मांग लेना, गम हो तो मेरी खुशी मांग लेना। रब तुझे लंबी उम्र दे, रब तुम्हें लंबी उम्र दे, एक पल भी कम पड़े तो मेरी ज़िंदगी मांग लेना, मेरी ज़िंदगी मांग लेना।